तो ये हो गया। कौन सा गाड़ी देखना पड़ेगा? हीरो नहीं बोलेंगे दोस्त। अक्सर अभी हीरो निकाल के जाता है, इसलिए मुंह में सिर्फ हीरो आता है। यहाँ पे लिखा है हीरो होंडा स्प्लेंडर प्लस, ठीक है ना। बहुत ही नंबर 1 गाड़ी है, सक्सेसफुल गाड़ी है। हीरो होंडा का सक्सेसफुल गाड़ी स्प्लेंडर, ठीक है ना। तो इसमें लगाएंगे हम लोग बेस प्लेट का वालसेल लिखी से दोस्त। वालसेल हम लोग लगाएंगे बेस प्लेट का। तो दोस्त कहीं पे लगाया था, देखिए यहाँ पे भी रेसिबन लगा दिया ताकि यहाँ पे रेसिबन लगाने का कोई जरूरत नहीं है दोस्त। तो हम कोई भी मैकेनिक लगा तो उनका बदनाम नहीं करेंगे, कोई को डाउट लगा इसलिए लगा, कोई दिक्कत नहीं। तो इधर भी हम लोग साफ किए। रेसिबन लगाना पुराना गाड़ी में बहुत ही जरूरी है ताकि लीकेज का प्रॉब्लम ना हो। तो दोस्त हम जो है इसमें रेसिबन नहीं लगेंगे, ऐसे ही सिर्फ ये फंसा देंगे, ठीक है ना। ये फंस चुका है। अगर किसी को डाउट होगा तो मान लेना हथौड़ा। तो मान लेते हथौड़ा बिल्कुल कम, ये बैठ गया। अब इसमें भी लगता था तो निकाल दे सब, है ना, बिल्कुल क्लियर हो गया। अब इसमें हम लोग डालेंगे रेसिबन। ऑरेंज में रेसिबन लगा के मोटर से फिट करते हैं। और इसमें हम लोग लगाए टाइमिंग चेन दोस्त। सिर्फ बोला उन्होंने ये लीकेज प्रॉब्लम हमें, ठीक है कर देते। खुलने का बहुत मालूम चलेगा। हो सकता है जीबी स्पॉकेट का होलसेल कट गया, हो सकता है देखते ये भी खुले थे हम पहले, एक में देखते होलसेल ठीक है, ये अंदर वाला खराब है तो हम लोग लगा दे होलसेल बेसमेंट का, ठीक है ना। तो आप खुलने के बाद देखते टाइमिंग चेन भी खराब है तो उनको बोले तो क्या आपका जब बेसमेंट मैंने खुल ले तो टाइमिंग चेन खराब है, खर्चा नहीं होगा तो कारण 150 रुपये टाइमिंग चेन का है ना। तो दोस्त 130 रुपये इसका कीमत हम लोग का, हम लोग 20 रुपये ज़्यादा लेंगे, 150 रुपया हम बोले फिटिंग चार्ज नहीं लेंगे। जब हम बेस प्लेट का कॉन्ट्रैक्ट कर ले ये 100 रुपये में आपका लीकेज बंद हो जाएगा। तो 100 रुपये में कॉन्ट्रैक्ट कर ले लीकेज बंद कर देंगे, 100 रुपया पड़ेगा। तो इसमें टाइमिंग चेन का फिटिंग चार्ज नहीं लेंगे, ओनली 150 रुपया टाइमिंग चेन का कीमत लेंगे, ठीक है ना। तो 150 और 100 रुपये में काम कम्प्लीट। ट्रैफिक भी मिला देंगे और स्टेयरिंग जो प्रॉब्लम है कूलिंग सही से मिला देंगे और गाड़ी हो जाएगा आपका फुल सक्सेस। बोले ठीक है बना दो। बहुत दूर है, यहाँ से डालपुला तेल था, मतलब यहाँ से 20 किलोमीटर तो यहाँ पे आ गया। राजमिस्त्री का काम करता है गाड़ी तो बना के हम इसको बना देता है। दो गाड़ी आया, ये गाड़ी सर्विस हो रहा है अंदर में, पूरा देखा दो वो तेल हमारा सर्विस हो रहा है। तो फटाफट का इसका वाटर फिट हो गया, ऐसे कौन से हम लोग फिट कर। तो दोस्तों पेमेंट का अगर नया है तो दोस्तों हाईवे में गाड़ी बहुत चल रहा है, एक्सीलेंटर फटफट आवाज आ रहा है। तो दोस्तों अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर करें। फटाफट हम लोग फंसा लेंगे इसको। तो दोस्तों इधर हम लोग देखिए बेस प्लेट टोरिंग में हम लोग रेसिबन डालते हैं। ये रेसिबन जल्दी सूखता नहीं है और काम भी अच्छा होता है। सबसे अच्छा तो ये बोला देखिए रेड कलर का, ये सही अच्छा, मगर देखने में बहुत खराब लगता है इसलिए हम यूज नहीं करते, हम सादा वाला यूज करते हैं, ठीक है ना। व्हाइट कलर का रेसिबन ये बहुत अच्छा लगता है। पहले था 3-1 एनाबन, 3-1 तो बहुत अच्छा है, मगर 3-1 हर मिस्त्री का बस का बात नहीं है। उनका हाथ में स्पीड है कम से कम 60-70 स्पीड होगा, उन्हीं के लिए 3-1 है। कहीं वो सूख जाता है, करीब 20-25 सेकंड में सूख जाता है। 3-1 वो सबसे अच्छा पतला ट्रैक्टर होता है, जल्दी मार के फटाफट से फिट करना है आपको, तब जाके 3-1 90% सक्सेस काम करेगा, नहीं तो काम नहीं करेगा। तो जो एनाबॉन से टाइम लगता है ये होगा रेसिबन, ये तो बेस्ट है। तो ये बोला एक बोरिंग नहीं था, बोरिंग का डब्बल है अंदर से तो इसमें लगा लीजिए। तो दोस्तों यहीं पे लगेगा बोरिंग, ठीक है ना। बैठ गया तो दोस्तों कंप्लीट हो गया टाइमिंग का काम। दोस्तों बड़े सब फंसा लेंगे, ठीक है ना। सब कंप्लीट हो गया। तो दोस्तों देखिए आप क्या करेंगे, थोड़ा सा इसमें घूमेंगे ना, कभी हाथ से बैठ जाता है, कोई गाड़ी में थोड़ा टिकना पड़ता है।
तो दोस्तों 60 से रेसिबन निकल गया, ये लीकेज होगा। तो दोस्तों इसका वक़्त नहीं है जो लीकेज होगा। तो दोस्त फटाफट से हम लोग फंसा लेते हैं। ओ भाई किधर है, जंपिंग से फंसा लेते हैं। तो फटाफट से हम लोग दोनों स्क्रू को फंसा लेते हैं। तो दोस्तों फटाफट से हम लोग टाइट कर लेते हैं। तो दोस्तों लीकेज का कारण इसमें इंजन ऑयल आ गया, ठीक है ना। थोड़ा कपड़ा मार लेते हैं पहले पुराना वाला से, तो फिर अच्छा कपड़ा मार लेते हैं। इसमें पानी जाने से भी कुछ नहीं होगा, इंजन ऑयल जाने से भी कुछ नहीं होगा, इतना जल्दी खराब ही नहीं होता है। अगर ज़्यादा पानी घुस जाएगा तो धीरे धीरे कार्बन आएगा, तभी थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है आपका, लाइट भी कम हो सकता है, स्टार्टिंग प्रॉब्लम हो सकता है। जब पानी में रह जाएगा तब, नहीं तो ऐसे पानी मार देंगे 2 दिन भी भिगा के लग देंगे तो कोई भी दिक्कत नहीं है। दोस्तों हम लोग मैग्नेट फंसा लेते हैं। साहब एक्सपोलेट फंसा दिया, इसको भी टाइट हो गया साहब। ये फंसाने के बाद ये सब टाइट कर लेते हैं। तो फटाफट से भाई मैग्नेट फंस गया, तो फंस चुका है। अभी डालते वॉशर और फटाफट से 14 नंबर नट को टाइट कर लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ऐसे हम लोग पूरा काम टाइट हो गया है। ये भी फुल टाइट हो गया, ये भी फुल टाइट हो गया, सब कंप्लीट, ठीक है, फुल टाइट हो गया दोस्त, कंप्लीट। तो दोस्त फटाफट से अभी हम लोग ये सब फिट कर लेते हैं। तो काम कंप्लीट हो गया, सारे काम कंप्लीट। सिर्फ ये इंजन ऑयल डालना है, खराब हो चुका है, वो चेंज नहीं करना। अरे भाई हाईवे में बहुत गाड़ियाँ चल रहा है, तो फटाफट से हम लोग करते इसको स्टार्ट। तो इसका गिलास प्लेट में भी प्रॉब्लम है। तो दोस्तों मैग्नेट घूमता है, जगह नहीं था ना, तो दोस्त गाड़ी अभी इस तरह सिस्टम है, ठीक है ना। तो दोस्तों हल्का सा आवाज आता है, वो मैग्नेट खराब है, इसलिए मैग्नेट का साउंड आता है। देखिए गाड़ी का साउंड बिल्कुल टर्न है, कोई भी साउंड नहीं है, साउंड सुना देता है ना, पूरा नाम जाओ। तो दोस्तों गाड़ी में कोई भी गलत साउंड नहीं है, बिल्कुल इंजन को जो पार्ट मिलता है वही का साउंड, कोई चीज़ का साउंड नहीं है। तो मुझे बिल्कुल टर्न है। तो घुमाते, तो दोस्तों जैसे काम करते हैं क्या, तो मैग्नेट का आवाज आना शुरू हो जाता है। ये जो आवाज आता है ना दोस्तों खरखर, वो मैग्नेट खराब है, इसलिए थोड़ा सा इसको घूमेगा तो ठीक होगा, और चलते में आवाज नहीं होगा दोस्त। तो देखिए थोड़ा मैग्नेट का इसमें रफ्तार हो गया, साउंड अपना कंट्रोल में आ गया, बिल्कुल सही है। तो दोस्तों बिल्कुल सही, एक गलत साउंड नहीं है, ये हो गया साउंड होगा। जब गाड़ी चलेगा 30 से ऊपर होगा तो गाड़ी का साउंड ऑटोमेटिक सही हो जाएगा दोस्त। तो बिल्कुल सही हो गया। तो फटाफट हम लोग थोड़ा सा कपड़ा मार के हाफ चेन कवर को फंसा लेते, ठीक है ना। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोग को थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और दोस्तों बाद जरूर शेयर कीजिएगा। इसमें खर्चा कितना हो गया दोस्त, 100 रुपया का वॉल सेल फिटिंग चार्ज हम लोग बोल देते हैं, लीकेज बंद हो जाएगा 100 रुपया लेंगे, वो हम लोग पहले कॉन्टैक्ट ले लेते हैं। और दूसरा रह गया टाइमिंग चेन। तो दोस्तों टाइमिंग चेन का कीमत खाली 150 रुपया, फिटिंग चार्ज नहीं लेंगे, 100 रुपया में कर दिया हम लोग। तो 150 रुपया का टाइमिंग चेन और एक वॉल सेल लगा टोटल में, तो 250 रुपया, 250 रुपया, 250 में आपका गाड़ी हो गया टर्न। आज जो बोला सुबह में स्टीयरिंग प्रॉब्लम था, तो काफी पूरा टाइट था, तो कंप्रेसर कहाँ से बनेगा, काफी लूज करते हैं, और गाड़ी का कूलिंग भी हम मिलाते, बिल्कुल टर्न हो गया दोस्त। अभी कोई भी प्रॉब्लम नहीं, बिल्कुल सही है। अभी चलाएगा तब उनको मालूम होगा, फिर काल परसों आएगा ये गाड़ी लेके। अगर सेब उनका घर करीब यहाँ से 20 किलोमीटर दूर है, डालकुला तेल था, तो जैसे बोलेगा सेब तो इसके ऊपर अलग से हम वीडियो बना देंगे दोस्त। तो दोस्त फटाफट हम लोग फिट कर लेते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों गाड़ी काट के स्टार्ट बिल्कुल